नमस्कार दोस्तों, रेलवे आरपीएफ द्वारा एसआई और कांस्टेबल दोनों की वेबसाइट पर ही आपके लिए मुफ्त में मॉक टेस्ट का लिंक जारी कर दिया गया है। आप यहां से मॉक टेस्ट देकर देख सकते हैं। अगर आपने कभी ऑनलाइन एग्जाम नहीं दिया तब भी आप यहां पर देकर देखें, ताकि आपको एक्सपीरियंस हो जाए कि ऑनलाइन एग्जाम किस प्रकार से दिया जाता है। अन्यथा आप मॉक टेस्ट अवश्य देकर देखें, क्योंकि इसी तरह के जो क्वेश्चन है वो आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो आपको यहाँ पर थोड़ा फ़ायदा होगा एग्जाम देने में। तो यहाँ पर आपको वीडियो में पूरी जानकारी मिलने वाली है कि आपको मॉक टेस्ट किस प्रकार से देना है। तो वीडियो में बने रहना अंत तक। साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल के आइकन को ऑन कर लेना, ताकि फ्यूचर के लेटेस्ट अपडेट आपको समय समय पर मिलते रहें और आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो सबसे पहले आपको कांस्टेबल की या फिर आरपीएफ एसआई की वेबसाइट पर आ जाना है। दोनों का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पर नीचे जाना है स्क्रॉल डाउन करके, और यहाँ पर आप देख सकते हैं मॉक टेस्ट के लिए यहाँ पर लिंक आ चुका है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो एक नई विंडो ओपन होती है। यहाँ पर आपको कुछ जानकारियाँ दी गई हैं क्वेश्चन पेपर के बारे में, तो इन्हें आप एक बार अच्छे से पढ़ लें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए कि किस प्रकार से आपका जो है एग्ज़ाम आपको वहाँ पर देना होगा। तो आपको यहाँ पर बता दूँ 120 क्वेश्चन आएंगे, जिसमें आपको 1.5 घंटे का समय मिलेगा। ठीक है, यहाँ पर आप लोग ये पूरी जानकारियाँ पढ़ लेना। काफ़ी सारे आपको यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। इसके बाद देखिए मैं यहाँ पर नीचे जाके, तो यहाँ पर मैं आई हैव रीड ऑल द इंस्ट्रक्शन पर क्लिक करके और सबमिट कर देता हूँ। इसके बाद हमारे सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा, तो यहाँ पर आपको स्टार्ट्स द टेस्ट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे पहले आपको ऊपर यहाँ पर देखना है जो टाइम है, यहाँ पर आपको दिखाया जाएगा जो 1.5 घंटा है, उसमें से अब आप देख सकते हैं 6 से 7 सेकंड कम हो चुके हैं। तो यहाँ पर आपको जो टाइम बचेगा आपके एग्जाम के लिए वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। इसके अलावा आपको यहाँ पर क्वेश्चन के आंसर जो आपने दिए होंगे या फिर जितने क्वेश्चन आपने छोड़े हैं वो यहाँ पर आपको सब दिखाई दे जाएंगे। और यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिखाई देंगे कि क्वेश्चन आपके जो हैं आप यहाँ पर आगे पीछे करके भी क्वेश्चन पर जा सकते हैं। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पर किस प्रकार से आंसर करना है। जैसे मान के चलिए ये पहला क्वेश्चन है, इसका आंसर जैसे कोई भी ऑप्शन है, मैं यहाँ पर आपको सिंपली करके दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं 1 पर यहाँ पर ओके हो चुका है, लेकिन आपको यहाँ पर नीचे आना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देखिए जो पहला क्वेश्चन है वो हमने अटैम्प्ट कर चुके हैं। इसके बाद अगर आप दूसरा क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है, या फिर आप दूसरा भी इस तरह से कर सकते हैं। अगर आप दूसरे क्वेश्चन को नहीं कर पा रहे हैं या फिर आप आगे के क्वेश्चन पर जाना चाहते हैं, तो आपको सिंपली यहाँ पर जिस भी क्वेश्चन पर आप जाना चाहते हैं उस पर क्लिक कर दीजिए। जैसे कि मैंने यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 10 पर क्लिक किया है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना आंसर जो है वो यहाँ पर आपको सबमिट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर ऊपर दिखाई देगा कि आपने कितने क्वेश्चन के आंसर दिए हैं। ठीक है, जैसे ही आप इस पर नेक्स्ट करते हैं तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट और 10th दोनों क्वेश्चन का आंसर हमने दे दिया है। यहाँ पर देख सकते हैं आंसर्ड 2 क्वेश्चंस, नोट आंसर्ड 118। और यहाँ पर जो बुक मार्क की आपको बताता हूँ कि बुक मार्क अगर आप किसी क्वेश्चन को करना चाहते हैं ताकि आपको उस क्वेश्चन में थोड़ा बहुत डाउट होगा, आप ये सोचें कि मैं उस क्वेश्चन को बाद में कर लूँगा जब एग्ज़ाम में थोड़ा बहुत टाइम बचा होगा, तो आप यहाँ पर किसी भी क्वेश्चन को, जैसे कि यहाँ पर 11th क्वेश्चन ओपन हुआ है, तो यहाँ पर अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आप यहाँ पर इसको सिंपली बुक मार्क करके और यहाँ पर रख सकते हैं। जैसे आप इसको बुक मार्क करेंगे और नेक्स्ट करेंगे तो आपका ये क्वेश्चन जो है ये बुक मार्क में यहाँ पर सेव हो जाएगा और यहाँ पर यह देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये था हमारा नोट आंसर्ड बुक मार्क। एक होता है आप अगर किसी क्वेश्चन का आंसर दे देते हैं और उसे फिर आप यहाँ पर सबमिट नहीं करते बल्कि आप यहाँ पर इसको बुक मार्क कर देते हैं, तो वो भी आप इस प्रकार से रख सकते हैं। आप देखिए ये हमारा बुक मार्क किया हुआ क्वेश्चन है जो हमने आंसर दिया है, और ये जो हमने आंसर नहीं दिया, तो यहाँ पर आपको ये ध्यान रहेगा कि कितने क्वेश्चन हमने बाद में जो है हमें डाउट था वो हम जल्दी से कर पाएंगे जब हमारा थोड़ा बहुत टाइम बचेगा। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर क्वेश्चन के आंसर देने हैं। क्वेश्चन इसी टाइप के आएंगे, यहाँ पर आपको टाइम का भी ध्यान रखना है। ठीक है, तो आप इस तरह से क्वेश्चन कर सकते हैं। तो आपको ये जानकारी देनी ज़रूरी थी कि मॉक टेस्ट जो है वो वेबसाइट पर आ चुका है, और आप ऑनलाइन टेस्ट एक बार ज़रूर दे के देखें ताकि आपको पता चल पाए कि किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कर देना। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि फ्यूचर के अपडेट्स आपको समय समय पर मिलते रहें। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।